वाली दुकान है जहाँ से ना लाइटें मिलती हैं। हमने कुल्फी लिया। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे आप सब याद रखते होंगे। भाई जहाँ जो यहाँ रबी लावल का महीना आपको पता होगा कि शुरू हो चुका है और यहाँ जगह जगह पे लाइटें लगती हैं। रात में लाइटें देखते हैं। अभी यहाँ पर तो कोई लाइटें नज़र नहीं आ रही, बस आगे जाके हो सकता है लगी हैं नहीं है। आपको दिखाते हैं वाली दुकान है जहाँ से ना लाइटें मिलती हैं। सामने भी है, आगे चलें ना आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर हम ना हर दफ़ा स्टेज लगाते हैं और यहाँ किसी दुकानों से लाइटें लेकर चले जाते हैं और अपना स्टेज भी लगाते हैं। इस दफ़ा भी आपको हम दिखाएंगे अपना स्टेज तैयार हुआ और आगे आने वाले वीडियोस में भी। ये देखिए कुल्फी लिया और अभी हम आपको लाइटें देखते हैं यहाँ पर लाइटें लगी हुई यहाँ पर देख सकते हैं लाइटें लगी हुई हैं। अभी आगे हम चलते हैं, आपको दिखाते हैं। यहाँ बहुत लाइटें देखी हैं। तो आज के व्लॉग में इतने ही, मिलते हैं अगले व्लॉग में। तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।